मैं तो यहाँ से निकल रहा हूँ भाई, मेरी हिम्मत नहीं हो रही है यहाँ पर खड़ी होने की अभी। तो अंधेरा है, पता नहीं ना, डरावनी आवाज़ आ रही है यार। और वैसे भी ये रात में अभी बारिश अभी ना थोड़ी थोड़ी हल्की हो गई है, ठीक है, माहौल एकदम ठंडा हो गया, लेकिन पूरा दिन मतलब दबा के बारिश हुई। आप लोग देख सकते हो, देखो भाई साहब, पूरा पानी के पानी है, पूरा पानी पानी जगह दिख रहा है ना, पूरा दिन दबा के बारिश हुई है। और गाइस मैंने यार जो ये वाली वीडियो डाली थी ना, आप लोगों ने इसमें बहुत अच्छा खासा प्यार दिखाया। इस वीडियो में आप लोगों का बहुत दिल से शुक्रिया, ठीक है। और अभी तो मैं टेरेस के ऊपर हूँ, अभी यार यहाँ पर ऐसे हवा लग रही थी, मैं ऊपर आ गया था, ठीक है, ऊपर कुछ काम। गाइस आप लोगों को पता होगा कि मैंने आप लोगों को ना ये वाली वीडियो दिखाई थी, ठीक है। और मैंने इस वीडियो के अंदर क्या कहा था, जिन जिन लोगों ने देखा होगा उन लोगों को पता होगा, ठीक है ना। मैं तो नहीं बोलूँगा भाई, अगर जिन्होंने नहीं देखा तो ये वाली वीडियो जो मैंने अभी दिखाई, तो आप लोग जाके चैनल पे देख लेना और फिर इस वीडियो पे आप लोग देख सकते हो। मैंने जिन लोगों ने ये वीडियो देखी उन लोगों को पता होगा, और मैंने क्या बोला था क्या नहीं बोला था, जिन्होंने देखी उन थी ना, कि रात को आवाज़ आती है। तो फिर चलो आज टेस्ट करते हैं, वैसे भी रात का भाई अभी टाइम देखो कितना हो रहा है। चलो फिर मैं लाइट बंद करता हूँ, ठीक है, चलो नीचे चलते हैं। गाइस अभी मैं बैंक के अंदर जा रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर अभी क्या है कि लाइट्स जो है ना, सारा का सारा मतलब 2-3 लाइट है, वो ऑटोमेटिक ऑन रहता है, ठीक है, क्योंकि इतना अंधेरा भी नहीं कर सकते, अगर मैं चाहते हुए बंद नहीं कर सकता। देखो यहाँ पर सारे बटन बंद पड़े, इस तरफ से भी लाइट्स ये अभी रात के क्या हो गया यहाँ पर देखो, पूरा का पूरा मतलब ये, अगर ये लाइट बंद होती ना तो कसम से मतलब यार मैंने आता ही नहीं यहाँ पर भाई। देखो थोड़ा बहुत अंधेरा है यार, ये लाइट बंद हो जाती मज़ा आ जाता है यार। मैं करता हूँ कुछ, रुको लाइट बंद करवाता हूँ, देखता हूँ क्या सीन है। नहीं हो सकती, सारे बटन बंद है, ये लाइट ऑटोमेटिक है यार, ये लाइट बंद नहीं हो सकती गाइस। उस वाले बैंक में चलता है, यहाँ पर भी सेम ही है, एक बटन है मिला, देखता हूँ कितना बंद होता है। इससे तो कोई बंद नहीं हो रहा है यार। वैसे अभी मुझे ऐसा कुछ महसूस नहीं हो रहा भाई। यहाँ पर देखो बुफे का सारा का गाइस रात के 3 बज रहे हैं यार, आंख लग गई थी, नींद आ गई थी, और अभी ना मुझे ऊपर जाना है। वहाँ पर ना एक वाल है पानी का, वो चालू करने के लिए जाना है, मोटर का। मस्त सो गया था यार, अचानक फोन आया, पानी का टंकी जो है वो चालू करना है यार। तो फिर चलो वहाँ पर चलते हैं। मैं लिफ्ट में जा रहा हूँ अभी सीधा ऊपर, ठीक है। गाइस यार बारिश फिर भी हुई है क्या, फिर से बारिश हुई है यार, ऐसा क्यों लग रहा है मुझे। हवा इतनी मस्त लग रही है ना यार, सच में यार बिलीव नहीं कर सकते हम लोग। और ऊपर वैसे यार यहाँ पर ना ऐसे मतलब हवा खाने का मज़ा कुछ अलग है, सुकून वाली जगह है वैसे तो यार। गाइस रात के 3:30 बज रहे हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट। तो मतलब कोई नहीं अभी होता, मतलब ये 3 से 4 लोग हैं, एक अंकल सिक्योरिटी वाले और 3 अंदर, ठीक है, और बाकी के जो गेस्ट रूम के अंदर है वो पूरा का पूरा कोई नहीं है। अंधेरा देखो कितना है यार, ये देखो अंधेरा है ना,
गाइस यार, यहाँ पर देखो। चलो मैं नीचे चलता हूँ, देखता हूँ। इसके अंदर कोई भी नहीं है। बस बंद कर देता हूँ। मैं ना अभी ये लॉबी है, वो पूरा शांत वाला है, ठीक है ना। लाइट पूरा बंद है भाई, कोई नहीं है भाई, पूरा का पूरा शांति वाला। खोलता हूँ इसको, ये देखो भाई साहब, कोई नहीं है भाई। पूरा का पूरा जो है ना, अभी बारिश वैसे ऑलमोस्ट जो है ना बारिश बंद हो गया, ठीक है। मैं ऊपर टेरेस के ऊपर गया था ना, बारिश वहाँ पर पहले देखने के लिए ऊपर ही गया था, फिर मैंने सोचा नीचे आता हूँ। बारिश तो ऑलमोस्ट बंद हो गया। काका अंदर है, वहाँ पर कुछ कंप्यूटर का अपना सिस्टम का काम कर रहे हैं, और मैं तो सीधा पार्किंग में आ गया भाई। अभी कोई गाड़ी भी नहीं जा रही है, पूरा का पूरा रोड जो है ना सुनसान है। गाइस अभी मैं पुल साइड पर हूँ, सच में यार यहाँ पर ना कोई नहीं है भाई, मैं अकेला हूँ यार। और मैंने अभी लाइट ऑन किया है, अगर मैं लाइट बंद करके आपको दिखाऊंगा ना भाई, रोंगटे खड़े हो जाएंगे भाई देखने में, ठीक है। अभी लाइट पूरा ऑन है ना भाई। अब देख लो भाई, वहाँ पर वो तो वहाँ पर डीजे रूम है। अब देखो भाई, डर लग रहा है भाई पूरा का पूरा, हिम्मत ही नहीं हो रही है आगे जाने की, ठीक है। और लाइट जो फोन पे मेरे सामने आती है ना, मैं अगर नीचे यहाँ से गिर गया तो पुल साइड पे अभी तो भाई पानी ऑलदम तो क्लीन है यहाँ पर। और वैसे ना यहाँ पर तो पास में खेत है भाई। मैंने तो यार अभी सच बता रहा हूँ रियली यार, घबराहट से हो रही है मुझे यार सच में। ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? एक तो मेंढक की आवाज़ है, ठीक है, ऊपर से धुन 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 की आवाज़ आ रही है। और पानी इतना ठंडा है ना भाई, अरे भाई पानी इतना ठंडा है भाई। मैं जा रहा हूँ भाई रिसेप्शन पर, मुझे यहाँ पर लाइट बंद करके यहाँ से जाना है, ठीक है। गाइस यार गाइस, रात को तो फिर से बारिश शुरू हो गई थी, और बारिश तो चैन से क्या है कि काम नहीं करने दिया था। और भाई साहब मुझे भी रात को बहुत ज़्यादा डर लग रहा था भाई। 3 बजे और 3:30 बजे के आसपास इतनी आवाज़ें आ रही थी ना, पता नहीं भाई कैसी कैसी आवाज़ आ रही थी, ठीक है। और अभी मैं सिस्टम में हूँ, यहाँ पर सिस्टम खोल के बैठा हूँ, और ऑलरेडी देखो सुबह हो गई है, ठीक है। तो बस फिर आज के लिए इतना ही, और कल फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।